नमस्कार परभणी न्यूज मध्ये आपलं स्वागत करतो मी दिलीप बनकर ठळक फुटबॉल डे परभणी तिवा फुटबॉल खेळाडूंचा उत्साह परभणी शहरातील ईदगाह मैदान येथे तेवीस मे दोन हजार पंचवीस रोजी सकाळी सात वाजता एफ सी ग्रास फुटबॉल डे मोठ्या उत्साहात साजरा करण्यात आला ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ए आय एफ एफ वेस्टर्न इंडिया फुटबॉल असोसिएन्स डब्ल्यू आय एफ ए आणि ग्लोब स्पोर्ट्स अकॅडमीवर डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर परभणी यांच्या संयुक्त विद्यमाने ग्रासरूट फुटबॉल डेव्हलपमेंट प्रोग्रामचे आयोजन करण्यात आले होते स्पर्धा कार्यशाळा आणि क्लिनिक या कार्यक्रमात विविध उपक्रमाचे आयोजन करण्यात आले ज्यामध्ये फुटबॉल मॅचेस फुटबॉल क्लिनिक फुटबॉल वर्कशॉप ग्लोब स्पोर्ट्स अकॅडमीच्या वतीने आयोजित करण्यात आलेल्या या उपक्रमाचे उद्घाटन डॉक्टर बशीर खान शहानवाज फारुकी सुनील देशमुख आणि शेख रफीक यांच्या हस्ते करण्यात आले तसेच शेख जफर आणि शेख बिलाल यांचीही उपस्थिती होती युवा खेळाडूंचा सक्रिय सहभाग होता अठरा आठ ते सतरा वयोगटातील युवा खेळाडूंनी फुटबॉल स्पर्धेत उत्साहाने भाग घेतला खेळाडूंनी अप्रतिम खेळाचा अनुभव घेतला आणि सर्वांनी आपल्या कौशल्याचा उत्तम प्रदर्शन केले ग्लोब स्पोर्ट अकॅडमीचे सचिव सय्यद शकील यांनी सांगितले की या उपक्रमामुळे परभणीतील युवा फुटबॉलपटूंना नवीन संधी आणि मार्गदर्शन मिळाल मिळाले आहे फुटबॉलची आवड असलेल्या युवकांसाठी हा एक शानदार उपक्रम ठरला आहे परभणी न्यूजच्या घेतलेला हा वृत्तांत आज जो तो एशियन फुटबॉल फेडरेशन की तरफ से जो तो ग्रास रूट डे मनाया जाता है तेईस मई को तो आज हम लोग जो है तो यहाँ होने का रीज़न ये है कि आज हमारा फुटबॉल का एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन की तरफ से ग्रास रूट डे है तो हम लोग आज इस इस, इस ज़िम्मन में जो है तो हमने अंडर टेन अंडर थर्टीन अंडर फिफ्टी अंडर सेवनटीन के फ़ुटबॉल के मैचेस ऑर्गेनाइज करें और इस मैचेस के हमारे चीफ गेस्ट है डॉक्टर बसीर अहमद खान सर उनके लिए ज़ोरदार खिलाफ़ कीजिए ग्लोब स्पोर्ट्स अकेडमी लास्ट के फोर ईयर्स से ये एफ सी ग्रास रूट डे मना रही है और आप लोग जो है तो इस ग्रास रूट डे का हिस्सा बनते हैं इसके अंदर वर्कशॉप होता है फुटबॉल क्लिनिक होता है अलग अलग टाइम के अलग अलग टाइप के हम लोग जो तो अर्ग, है तो इस्पोर्ट्स इवेंट्स ऑर्गेनाइज करते हैं और हमारे साथ सभी बच्चे और सभी गेस्ट हमको जो सहयोग करते हैं और जो हमारे लिए कीमती वक्त निकाल कर आते हैं हम सभी का जो है तो ग्लोब स्पोर्ट्स अकेडमी पर बनी फुटबॉल लवर्स और परभनी के जो ग्रास रूट फुटबॉलर है इनकी तरफ से ये सभी गेस्ट का जो है तो शुक्रिया अदा करते इतना कीमती वक्त निकाल के हमारे पास आए और मैं कहूँगा कि इस जुम्मन में डॉक्टर बसीर साहब से ये बच्चों के लिए दो दो वर्ष का है दूर दखला बसमिल्लाइन आप तमाम बच्चों को बहुत बहुत मुबारकबाद इस वास्ते नौकियों के ग्राउंड पे लाना बहुत बड़ी बात है और शकील सर जो ये काम कर रहे हैं अलहद अगर इसको ग्रास रूट बोलते ये जो नाम रखा हुआ है तो ये क्या है कि अगर आपके जो है बीच से निकला हुआ पौधा अगर उसकी नशोनुमा अच्छी रहेंगी तो आगे जाके दरख्त भी अच्छा बनेगा और वो इंशाल्लाह अच्छे फल देंगे इसका ये मकसद है ग्रास रूट का जो है इसका इसका मकसद आप समझिए अगर आप बचपन से ही खेल कूद के शौक़ में रहेंगे तो इससे आपके जिस्म की भी आपके दिमाग की भी दोनों की नशोनुमा अच्छी होंगी और दिमाग को कोई तो भी नशा लगता अगर आप खेल का नशा रखेंगे तो इससे आपको फ़ायदा होगा खेल का नशा नहीं रखेंगे तो लोग ना दूसरे नशे समझे मोबाइल का नशा और दूसरे फालतू नशे जो है वो करना शुरू कर देंगे नशे का हाल ऐसा है आज कि हमारे पास जो मरीज़ आ रहे मोबाइल में उनको जो है गेम का नशा लग जा रहा तो कोई तीन लाख हार गया कोई चार लाख हार गया एक ने पैंतीस लाख रुपए मोबाइल के गेम खेलने में हार गए वाला तो ऐसे बुरे लत से बचने के वास्ते ये मेहनत ग्रास रूट से जो शकील सर कर रहे हैं अल्लाह इनकी मेहनतों को फरमाए और आप तम सवा, तमाम को जो है ऐसे बुरे लतों से बुरे बीमारियों से बचा कर अच्छे चीज में अच्छे शौक के अंदर में आप लोगों को डाले आमिन पत्र संपल पुनः भेटूल बतमी पत्र शहर ताजा घड़मोड़ जाहत रा परि न्यूज